बापूजी, मेरा कच्चा फट गया रे, मुझे रूपा का अंडरवियर ले दो रे। निकल रहे चादर मोड़, फिर रूपा क्या पहनेगी रे भरोसी के। यार, मेरी क्या गलती है रे, मैंने तो अपने बाप से सिर्फ रूपा का अंडरवियर ही मांगा था रे। सेठ जी, मुझे काम दे दो रे, मुझे रूपा वाली लेनी है रे। अरे जाके खेत की जुताई कर दे रे। सेठ जी की जुताई कर करके पैसा कमाऊंगा रे, और रूपा की लूंगा रे। सेठ जी मेरी 80 लाख दिहाड़ी चुगल पे करते रहे। ठीक है रे, कर दिया रे, जाके मजे कर रहे चादर मोड़। ये लो रे 80 लाख, मुझे रूपा की अंडरवियर दे दो रे। ये लो हुलकू रे, घर जाके पहन लेना रे। आज हमारे गरीब चादर मोर हुलकू ने सेठ जी की जुताई करके रूपा की अंडरवियर लेके गांव का नाम रोशन किया है रे। हुलकू, मुझे माफ कर दे रे, मैंने तुझे गलत समझा रे, तूने तो रूपा कंपनी का बोला था रे। कोई बात नहीं बापूजी,